Good morning, children. Today we will start chapter 15, The Blind Boxer. Okay, this is a real life story. It is about the Cassius Clay. He was a boxer. Okay, many names are given to him. The greatest, Cassius Marcellus Clay. And then he changed his name to Muhammad Ali. Okay, he learnt boxing at a very young age because someone stole his bicycle. किसी ने उसका बाइसिकल चुरा लिया था, इसीलिए उसने बॉक्सिंग लर्न करना स्टार्ट किया. He promised the policeman that he would find the thief and beat him up. Okay, तो उसने पुलिसमैन को ये प्रॉमिस किया कि वो ही उसको सर्च करेगा और उसको फिर मारेगा. The policeman had directed him to a boxing gym to start practicing to hone his fighting skill. Okay? मतलब उसके अंदर जो fighting का spirit था, उसको और अच्छा करने के लिए वो policeman ने उसको ये boxing का gym, मतलब जहाँ पे boxing सिखाया जाता है, okay? वहाँ का उसको address दे दिया. As destiny would have it, this episode changed his life and this young lad became a boxer of world fame. As destiny would have it, मतलब ये episode, मतलब किसी ने उसका bicycle चुराया, फिर policeman ने उसको ये बताया कि तुम boxing सीखो, उसकी life पूरा change कर दिया. Okay, although he was very tall and powerful man, Clay defeated his opponents through skill rather than brute force. Okay, मतलब जोर जोर से बॉक्सिंग में क्या करना होता है, जोर जोर से एकदम मारना होता है, but Clay never used to do that. उसके पास rather कोई skill थी, plan हमेशा होता है कि कैसे अपने opponent को वो हराए. He won a gold medal in 1960 Olympics and 4 years later he defeated Sonny Liston to win the world heavy weight championship. Okay, so ये chapter उसी का है कि उसने कैसे Sonny Liston को हराया. He is considered to be the most popular sportsman ever. All right, so now we will start. The spectators at Miami Beach, Florida, sat hypnotized. It was February 25, 1964, and they had turned up in thousands to watch a contest for the world heavyweight boxing title. After all, it featured one of the most seasoned fighters of all time, Sonny Liston, against a relative newcomer, Cassius Clay, whose main claim to fame was a victory in the 1960 Olympic Games. The spectators were hypnotized. Hypnotized का मतलब क्या है कि वो लोग अपनी आंख भी blink नहीं कर रहे थे कि एक भी move या कुछ भी हो वो लोग miss नहीं करे. Okay, that is why it is written कि the spectators were hypnotized. They had turned up to watch a contest for the world heavyweight boxing title. अब ये fight किसके किसके बीच में थी? Sonny Liston, जो seasoned fighter मतलब एक ऐसा उसका रैपो था कि उसको कोई भी कभी भी नहीं हरा सकता था. Seasoned fighter था. Against the relative newcomer, okay? Cassius Clay उस समय नया नया था. Whose main claim to fame was a victory in 1960 Olympic Games. मतलब उसने एक ही टाइटल ये जीता था 1960 में ओलंपिक गेम्स में, बाकी वो कोई मतलब फेमस नहीं था. For most of him, Liston was as close to indestructible as could be. The man was built like a wall and seemed to have dynamite in both the gloves. For most of them, Liston was as close to indestructible. Okay, indestructible मतलब जिसको कोई भी नहीं तोड़ सकता है. Indestructible का मतलब क्या है? Not destructible. Okay, जिसको कोई नहीं तोड़ सकता है. The man was built like a wall. मतलब ऐसा लग रहा था कि उसका body पूरा wall जैसा बना हुआ है और उसके gloves में dynamite है. ओके, मतलब वो पंच
जब भी मारता था तो ऐसा लगता था कि सामने वाले पर्सन के बॉडी में बॉम्ब ब्लास्ट हो रहा है. ओके, तो ऐसा सबको फील होता था. इन फैक्ट क्ले हैड टॉन्टेड लिस्टन एंडलेसली एवर सिंस देयर फाइट हैड बीन अनाउंस्ड. He had teased and tormented the champion, predicting that he would easily defeat him, and that too in poetry form. अब क्ले ने क्या किया, वो उसको टॉन्ट कर रहा था, मतलब इतना वो मेंटल उसको टॉर्चर कर रहा था लिस्टन को. ओके, कि जब से उन लोग की फाइट अनाउंस हुई तब से ही हैड टीज्ड, मतलब उसका मजाक उड़ा रहा था और मेंटल टॉर्चर दे रहा था ये चैंपियन को, प्रिडिक्टिंग दैट ही वुड इजिली डिफीट हिम. मतलब वो उसको बार बार ऐसे बोल रहा था कि मैं तुझे आराम से हरा दूंगा. ओके, लाइक अ पोएट्री फॉर्म. और उसने एक पोएट्री भी बनाई. क्ले स्विंग्स विथ हिज लेफ्ट, क्ले स्विंग्स विथ हिज राइट. मतलब क्ले अपना ये स्विंग्स विथ हिज लेफ्ट, मतलब लेफ्ट हैंड एंड राइट हैंड, राइट हैंड भी उठाएगा लेफ्ट हैंड भी उठाएगा. लुक एट यंग कैशियस कैरी द फाइट, और तुम देखना कि ये यंग कैशियस जो है वो कैसे फाइट करता है. लिस्टन कीप्स बैकिंग बट देयर इज नॉट इनफ रूम, मतलब वो पीछे पीछे जा रहा था, जाएगा. ओके, एंड पीछे में स्पेस नहीं होगी. इट्स अ मैटर ऑफ टाइम टिल क्ले लोअर्स द बूम, बूम मतलब पंच. नाउ क्ले लैंड्स विथ अ राइट, व्हाट अ ब्यूटिफुल स्विंग. मतलब वो अपने प्रॉपर वे में उसका पंच एकदम लैंड हुआ लिस्टन की बॉडी में. ओके, व्हाट अ ब्यूटिफुल स्विंग, एंड द पंच रेजेस द बेयर क्लीन आउट ऑफ द रिंग. एंड दिस पंच, जो उसने जो ये पंच मारा, वो बेयर किसके लिए यूज हुआ है, लिस्टन के लिए, और उसको क्लीन आउट कर देगा रिंग में. लिस्टन इज स्टिल राइजिंग एंड द रेफ वेयर्स अ फ्रॉन. लिस्टन इज स्टिल राइजिंग, मतलब वो गिर गया है उसके पंच से और अब वो उठ रहा है, ट्राई कर रहा है उठने का. रेफ मतलब रेफरी के मुंह, मतलब मुंह उसका पूरा बिगड़ गया है. वेयर्स अ फ्रॉन मतलब उसका मुंह बिगड़ गया है, क्योंकि वो भी अमेज्ड है, वो भी सरप्राइज्ड है कि लिस्टन गिर गया है. फॉर ही कांट स्टार्ट काउंटिंग टिल सनी गोज डाउन. मतलब वो लोग काउंट करते हैं, रेफरी पता है ना कि 1 2 3 ऐसे काउंट करते हैं 10 तक, और अगर वो खड़ा नहीं हो सकता है तो जो दूसरा जो खड़ा है उस वो विनर हो जाता है. ओके, सो वो रेफरी काउंट करता रहेगा और सनी गोज डाउन, मतलब वो खड़ा नहीं हो पाएगा. ओके, ऐसे पोयम से उसको डिस्ट्रैक्ट कर रहा था, उसको डीमोटिवेट कर रहा था, और उसका एक इम्प्रेशन उसके सामने ऐसा कर रहा था कि वो भी कुछ कम नहीं है. ओके, सो द डे ऑफ द फाइट हैड सीन द स्पेक्टेटर्स पैक द स्टेडियम. Almost all of them certain that Clay would get whipped badly. Then the two boxers shook hands. So the day of the fight arrived and the spectators had packed the stadium. Almost all of them were certain that Clay would get whipped badly. मतलब उसको बहुत मार मिलेगा, Clay को बहुत ही मार मिलेगा ये Liston से. Then the two boxers shook hands. मतलब before they start the match, there is a system to shook hands, to shake hands. तो उन लोग ने भी वो किया. Ringside observers had crossed themselves when the bell sounded, praying for the life of the young contender, and then had watched and shook. The fight indeed was one-sided as they had predicted. One boxer was being battered as they had predicted. Now ringside observers had crossed themselves, matlab they have crossed their fingers, and they were praying for the life of the young contender. Ye young contender kaun tha? Cassius Clay. Okay, and then had watched in shock. They were, as the match started, there was a look of surprise, there was a look of shock on their faces. The fight indeed was one-sided as they had predicted. उन लोगों को भी ऐसा ही लगता था कि कैशियस क्ले सामने मार ही नहीं पाएगा, लिस्टन ही मारेगा, मतलब वो वन साइडेड फाइट ही होगा. यस और नो, राइट?
एज दे हैड प्रिडिक्टेड, मतलब दे मतलब ऑडियंस, ऑडियंस ने ऐसे ही प्रिडिक्ट किया था कि ये वन साइडेड फाइट ही होगा. वन बॉक्सर वॉज बींग बैटर्ड, एक बॉक्सर को बहुत ही मार मिलेगा और वो है कैशियस क्ले. ओके, सो टिल हियर वी विल डू, आई विल कंटिन्यू इन द नेक्स्ट वीडियो.